हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक हैंडला, बेडरूम के हैंडला, मेन डोर के हैंडला, एसएस के हैंडला है। यह आपको 8 इंच का हैंडल हो, एसएस हैंडल हो। ओपन कर दूँ, देखो डी हैंडल कहते हैं सर, डी हैंडल। मेन डोरांगो, बेडरूम के डोरांगो, सादे डोरांग सब को डाले जाए। गेज भी हेवी गेज आता, अच्छा आता हैंडल। इसमें आपको और एक रकम की आती हैंडल, कोई तुम आपको दिखा दो। देखो फ्रेंड्स, ये भी सेम हैंडल है, एसएस का हैंडल है, 8 इंच के। ये भी डी हैंडल कहते हैं इसे भी। ओपन करके दिखाता हूँ तुम ना, देखो ये भी डी हैंडल कहते हैं इसे। डिज़ाइन आता, यह आपको सादा नॉर्मल हैंडल बाजू है, यह आपको डिज़ाइन आता है। सेम हैंडल एसएस का, 8 इंच का। गेज भी अच्छा आता, मेन डोरांगो डाल सकते हैं तुम्हें। इसमें आपको और एक रकम की आती है, वो भी आपको दिखाता हूँ। ये भी सेम हैंडल हो, श्याम कृष्णा कंपनी का हैंडल। ये भी डिज़ाइन का 8 इंच का। ये भी डी हैंडल कहते हैं इसे भी। ओपन करके तुम आपको दिखाता हूँ, देखो ये भी डिज़ाइन आता है इसे हैंडल को। गेज भी अच्छा रहता, सब डोरांगो यूज़ करके डाल सकते हैं। अच्छा आता हैंडल, गेज भी अच्छा रहता, इसका क्वालिटी भी अच्छी ज़बरदस्त होती है। प्योर एसएस। ये भी सेम हो, प्योर एसएस का हैंडल हो, डी हैंडल कहते हैं इसे भी, स्टील का। ओपन कर तुम देखो, ये भी ये और एक डिज़ाइन है। ये आपको और एक डिज़ाइन देखो, गेज भी अच्छा आता, पूरे मेन डोरांग डाले जाए, टेक के डोरांग को डाले जाए, अच्छा आता। क्वालिटी भी अच्छी ज़बरदस्त होती है, गेज भी अच्छा रहता इसका। इसमें आपको और एक रकम की आती है, 6 इंच के हैंडला में आते हैं, तुम ना वो भी बता दो। यहाँ को 6 इंच का हैंडल है, एसएस हैंडल हो, 6 इंच का। ओपन करके दिखा दो, ये भी देखो 6 इंच का हैंडल कहते हैं इसे। ये डोरांग बैक साइड भी डाल ले जा, फ्रंट साइड भी डाल ले जा। देखो बैक साइड भी डाल ले जा, फ्रंट साइड भी डाल ले जा। गेज भी आता हैंडल हो, अच्छा रहता, क्वालिटी भी अच्छी रहती। यहाँ को एस्टेप का हैंडल हो, ये भी एसएस हैंडल हो, 8 इंच का। 8 इंच का हैंडल है वो। ये भी ओपन करो, आपको दिखा दो, देखो एक मॉडल हो, इस टाइप का हैंडल हो। ये भी हेवी गेज का, जो पूरे एसएस का दिन से। इसमें आपको अभी दूसरे मॉडल हैं, वो तुम आपको दिखाता हूँ। ये भी एसएस का हैंडल हो, 8 इंच का। ये भी 8 इंच का हैंडल हो। ये भी ओपन करके दिखाता हूँ, और एक मॉडल है, देखो ये और एक मॉडल हो। ये भी हेवी गेज का, फ्रंट भी डाल ले जा, बैक साइड भी डाल ले जा। डोर को मेन डोरांग डालते हैं, अच्छा रहता, क्वालिटी भी अच्छी रहती है, ज़बरदस्त रहता हैंडल हो। गेज भी अच्छा रहता। ये देखो फ्रेंड्स, ये आपको 6 इंच का हैंडल हो, एसएस का हैंडल। ये भी है, आपको दिखाता हूँ ओपन करके। देखो फ्रेंड्स, ये 6 इंच का हैंडल हो, इस टाइप का एसएस हैंडल। ये भी है, बैक साइड भी डाल ले जा, फ्रंट साइड भी डाल ले जा। मेन डोरांगो, टेक के डोरांग सब को डाल ले जाएगा। देखो गेज भी अच्छा रहता। ये देखो फ्रेंड्स, ये आपको एंटीक का हैंडल हो, 8 इंच का हैंडल है, एसएस हो। ये एंटीक का हैंडल है, 8 इंच का। ये भी ओपन करके दिखाता हूँ आपको, देखो ये 8 इंच का हैंडल हो, न्यू मॉडल का। देखो एंटीक हैंडल है, पूरा एंटीक हो,
गेज भी अच्छा होता। इसमें आपको और एक मॉडल में आते हैं, 6 इंच के हैंडल में आते हैं, आपको दिखाता हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, ये आपको 6 इंच का हैंडल एंटीक कहते हैं इसे, 6 इंच का हैंडल हो एंटीक को। ये भी ओपन करके आपको दिखा दूँ। देखो ये 6 इंच का हैंडल है, प्योर एंटीक को। देखो टेक के डोरांगो, कार्विंग डोरांगो सब कुछ डाले जाए। अच्छा आता है हैंडल हो, गेज भी अच्छा है, हेवी गेज हो। इसमें आपको और एक मॉडल ही दिखाता हूँ आपको। ये देखो फ्रेंड्स, ये आपको एंटीक का हैंडल हो, डी हैंडल कहते हैं इसे। ये आपको 6 इंच का हैंडल है। ये भी आपको ओपन करके दिखा दूँ। देखो एंटीक का हैंडल, प्योर एंटीक। इसका डिज़ाइन देखो, इसमें आपको अभी डिज़ाइन आते हैं, गेज भी अच्छा आता है हैंडल हो। ये आपको टेक के दौरान बैक साइड डाल ले जा, फ्रंट साइड भी डाल ले जा। यह आपको 8 इंच का हैंडल हो, एंटीक ब्रास के दिन से। ये भी ओपन करके आपको दिखा दूँ। देखो ये एंटीक ब्रास के दिन है, डिज़ाइन भी अच्छा रहता, कलर भी जाता नहीं इसका जल्दी, अच्छा आता। गेज भी अच्छा है, हैंडल हो। देखो तुम्हें अच्छा आता हैंडल। इसमें आपको और एक मॉडल में आते हैं, वो तुम आपको दिखा दो। ये देखो फ्रेंड्स, ये आपको और एक मॉडल का हैंडल हो, 8 इंच का सेम हैंडल हो, ये डिज़ाइन अलग हो ब्रास का। ओपन करो दिखाता हूँ आपको। देखो देखो इसका डिज़ाइन देखो, क्वालिटी भी अच्छी रहती है, कलर की भी गारंटी रहती है। अच्छा आता हैंडल, टेक के डोरांग डालते हैं, ज़बरदस्त आता डाले तो इसका डिज़ाइन और कोटिंग सब अच्छा रहता, क्वालिटी भी अच्छी रहती है। इसमें आपको और एक मॉडल है, वो भी दिखाता हूँ आपको। ये देखो फ्रेंड्स, ये आपको हैवी हैंडल हो, प्योर ब्रास एंटीक है। ये आपको सेंट कंपनी का ला के हैंडल है। ये आपको देखो एंटीक हो, इसका MRP भी रहता। आपको ओपन करके दिखा दूँ। देखो 2 डिज़ाइन में रहती है इसमें। यह आपको डिज़ाइन हो, गेज भी अच्छा रहता, वेट भी अच्छा आता। ये वेट आपको एक तकरीबन 1 किलो तक भी आता है वेट हो, अच्छा है हैंडल हो। यह आपको प्योर एंटीक का हैंडल है। यह आपको बड़े बड़े बंगले को, बड़े बड़े हालां को इससे सब डाले जाए, डबल डोरांग को डाले जाए, बड़े बड़े डोरांग को, प्योर एंटीक को। अच्छा आता हैंडल ब्रास हो, देखो पूरा ब्रास है। इसमें आपको और एक मॉडल का आता। ये देखो फ्रेंड्स, और एक मॉडल का डिज़ाइन का है। ये देखो ओपन कर दो। ये भी देखो मजबूत आता हैंडल हो, तकरीबन 1 kg के नज़दीक रहता हैंडल है, वेट हो अच्छा आता हैंडल हो। ये 1 फीट का हैंडल है, कदम का आता, प्योर हैंडल, प्योर ब्रास का हैंडल हो। देखो अच्छा रहता, क्वालिटी भी अच्छी ज़बरदस्त है। ये परचेस करने के वास्ते तुम आपको काबली फ्लेवर शॉप में आना पड़ता। देखो ये ओके। ये देखो फ्रेंड्स, ये आपको आयरन प्लस SS कोटिंग का हैंडल है। आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ को 6 इंच का हैंडल है। देखो ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ को इसका दाम भी कम रहता, क्वालिटी भी अच्छी रहती है। मेन डोरांग को डाल सकते हैं, तुम्हें मामूल डोरांग को डाल सकते हैं, सादे डोरांग को डाल सकते हैं। ये देखो फ्रेंड्स, यहाँ को एल्यूमिनियम का हैंडल हो, 6 इंच का हैंडल है। ये भी आपको ओपन करके दिखाता हूँ। देखो एल्यूमिनियम हैंडल कहते हैं इसे, 6 इंच का हैंडल हो। देखो यहाँ को बाथरूम आंग डाल सकते हैं, बाथरूम के दरवाजा आंग को, मेन दरवाजा आंग को डाल सकते हैं, लेकिन बाथरूम को खास बाथरूम को डाले जाए, अच्छा रहता, क्वालिटी भी अच्छी रहती है। इसका आपको गेज भी अच्छा रहता है। देखो इसमें आपको और एक रकम के ही छोटे हैंडल में 4 इंच के, वो भी दिखाता हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, यहाँ आपको 4 इंच का हैंडल हो, एल्यूमिनियम का सेम हो, 4 इंच का हैंडल हो। ये भी ओपन करके दिखाता हूँ आपको। देखो
ये 4 इंच का खिड़कियाँ को सब डाले आए, खिड़कियाँ को छोटे छोटे कबोर्ड को सबको डाले गया। यहाँ को पानी लगा तो इसे चिलिम खाता नहीं है, अच्छा रहता, टेस्ट पकड़ता नहीं, करने के बाद अच्छा आता है। गैस भी अच्छा रहता, 4 इंच का हैंडल रहते से अच्छा, क्वालिटी भी अच्छी रहती। ये देखो फ्रेंड्स, ये भी आपको 4 इंच का हैंडल हो, खिड़कियाँ डाल ले जाए, आपको रेडीमेड खरांगू डाल ले जा, 4 इंच का हैंडल है। अब तुम ना ये भी ओपन करो, दिखा दूँ। देखो यहाँ को लाइट गेज का है, कम गेज का, क्वालिटी अच्छी रहती है। गेज कम है तो क्वालिटी रहती है, अच्छा रहता है। यहाँ को रेडीमेड खरांगू को कम में होना तो बोले तो तुम्हारे ये परचेस कर सकते हैं, अच्छा रहता हैंडल। देखो दोस्तों, है आप हमारे गने आपको बड़े गने से छोटे तलक भी है हैंडल हो, सब भी है। यहाँ को एसएस के हैंडल पूरे, यहाँ को एंटीक के, ब्रास के एंटीक के पूरे है। ये सब परचेस करने के वास्ते तुम्हें काबली फ्लोर शॉप को आना पड़ता। ये एड्रेस आपको या सुनपल्ली रोड रायचोटी रेडिस कॉलोनी बोर्ड के बाजू को दुकान है। किसे पूछे तो बोल दे रेडिस कॉलोनी बोर्ड के ना, आपको पूछे तो बोल दे दुकान का एड्रेस। हमारा चैनल, हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आपको हमारे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लास्ट में कमेंट भी करो।